हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूँ जस और आप लोग देख रहे हैं स्टेप विद जस। तो आज मैं ब्लॉक शूट खेल रहा था। मैंने रोल किया जो अपडेट 27 आ रखा है ब्लॉक शूट में, उसमें मैंने रोल किया। उसमें समर रोल था। मैंने बोला ओके चलो एक बार देखते हैं। तो मेरे को पता चला यहाँ पे कॉमन वाला इसमें रोल में बिल्कुल हट चुका है, सिर्फ और सिर्फ समर रोल्स में। और बाकी 5 तरीके के वेराइटीज़ है, अनकॉमन, रेयर, लेजेंडरी, मिथिक और लिमिटेड एडिशन के ये हैं स्किन्स, मतलब ये स्पेशल चीज़ें हैं। मैंने रोल किया, मुझे नहीं पता था मेरे को क्या मिलने वाला है। मैंने बोला डायमंड मिलेगा, फिर मैंने देखा ओह भाई गलती से मुझे ग्रीन लाइटनिंग स्पेशल चीज़ मिल गई, जो कि मतलब बहुत ज़्यादा वैल्यू रखती है इस गेम के अंदर। और मुझे लगता है कि पूरे गेम में अभी ये सिर्फ मेरे पास होगी, क्योंकि बहुत सारे लोगों को मैंने देखा जिनके पास ये है ही नहीं, मतलब किसी ने वीडियो भी नहीं डाली है, मैं वीडियो भी डाल रहा हूँ। तो मतलब इतनी एपिक चीज़, लेजेंडरी चीज़ है, मुझे समझ ही नहीं आया क्या करना है। तो मैं बहुत देर तक इसी स्क्रीन में रुका रहा। फिर मैंने सोचा क्या करूँ क्या करूँ, क्रॉस वाला बटन दबाने में मैं डर रहा था कि क्या पता हट ना जाए। उसके बाद मैं डर गया उछलने लगा, कुछ नहीं करा। उसके बाद फिर मैंने जब इसको हटाया अपने इन्वेंट्री, मतलब अपनी इन्वेंट्री में इसको लिया, और उसके बाद मैंने इसको ट्रेड टेबल में लेके गया, और वहाँ पे लिखा है कि स्पेशल है, इसकी वैल्यू 0 है, तो इसके बदले मेरे को कोई भी कुछ भी दे सकता है और मैं इसको कैसे भी एक्सेप्ट कर सकता हूँ। मुझे स्पेशल स्पेशल तो बहुत सही चीज़ होती है यार। मैंने क्रॉस दबाया, देखा मेरी इन्वेंट्री में आ चुका है ये ट्रेड टेबल में। मेरे को सोचो, आप लोग इमेजिन नहीं कर सकते लोगों ने क्या ऑफर्स दिए। येती, कित्सुने और गैस तीनों एक साथ, और एक इंसान लेपर्ड सोलो भी दे रहा था। तो मतलब कि ये कुछ ज़्यादा ही एक्सट्रीमली लेजेंडरी, कुछ ज़्यादा ही रेयर रेयर फ्रूट है जो मेरे को मिल चुका है। और शायद मैं नंबर 1 हूँ जो इसको पा पाया है अभी तक। और फिर मैंने इससे डर के मैंने स्टोर कर दिया कि कोई मुझे मार ना पाए। और बस भाई ऐसे ही मेरे को मिला था वाला फ्रूट, जो कि बहुत ही लेजेंडरी बढ़िया है, और मैंने इसे स्टोर कर दिया। मतलब आप लोग मेरी खुशी का ठिकाना भी नहीं जान सकते। मैंने मतलब मैं पहला इंसान हूँ इसको इसको ऑब्टेन करने वाला, क्योंकि रोज मतलब अपडेट आया ही कल रात 10 बजे था, और उसके बाद मेरे को अभी मिल चुका है। लोगों ने इसके लिए 1000 स्पिन्स करी फिर भी नहीं मिला, और ये लिमिटेड एडिशन है, ये कभी भी जा सकता है। और मेरे को अपने फर्स्ट स्पिन में मिल गया, समर के स्पिन में पहली बार। बहुत ही बढ़िया, मतलब लक तो मेरा एकदम एक्सट्रीमली चल रहा था, मज़ा ही आ गया।